सामरिक और मरुस्थलीय पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण जैसलमेर रेलवे स्टेशन का 140 करोड़ रुपए की लागत से विकास किया जा रहा है। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत इस स्टेशन को विश्व स्तरीय पुनर्विकास किया जाएगा। इसके तहत यहां अनेक यात्री सुविधाओं का विकास होगा। साथ ही साथ सेना के जवानों को अपने कार्यस्थल पर आवागमन के लिए भी विशेष सुविधाएं उपलब्ध होगी। उत्तर पश्चिम रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कैप्टन शशि किरण ने बताया कि जैसलमेर स्टेशन की पुरानी बिल्डिंग को तोड़कर किए जा रहे नवनिर्माण में तक का कार्य हो चुका है।